वडोदराની ગુજરાત રિફાઈનરી ખાતે ઇન્ડિયન ઓઈલ ગુજરાત રિફાઈનરી પેટ્રોકેમિકલ અને લ્યુબ ઇન્ટિગ્રેશન પ્રોજેક્ટ દ્વારા મુખ્ય પેટકેમ 허બ મુદ્દે પત્રકાર પરિષદ યોજવામાં આવી હતી વડોદરા શહેર નજીક આવેલી ગુજરાત રિફાઈનરી ખાતે ઇન્ડિયન ઓઇલ ગુજરાત રિફાઈનરી પેટ્રોકેમિકલ અને લ્યુબ ઇન્ટીગ્રેશન પ્રોજેક્ટ દ્વારા મુખ્ય પેટકેમ હબ બનાવવાની તૈયારીઓ કરવામાં આવી રહી છે ત્યારે આ સમગ્ર આયોજન સંદર્ભે માહિતી આપવા પત્રકાર પરિષદ યોજવામાં આવી હતી આ પત્રકાર પરિષદમાં સૌપ્રથમ પહેલગામમાં થયેલા આતંકી હુમલામાં મૃત્યુ પામેલા લોકો માટે બે મિનિટનું મૌન પાડી શ્રદ્ધાંજલિ આપવામાં આવી હતી ત્યારબાદ રિફાઈનરી દ્વારા આગામી સમયમાં કરવામાં આવનારા નવા પ્રોજેક્ટ્સનું પ્રેઝન્ટેશન રજૂ કરાયું હતું જેમાં ઇન્ડિયન ઓઇલ ગુજરાત રિફાઈનરીના એક્ઝિક્યુટિવ ડિરેક્ટર અને રિફાઈનરી

गुजरात रिफाइनरी का जो कैपेसिटी है वो थर्टीन पॉइंट सेवन से एटीन तक लेके जा रहे हैं वो प्रोजेक्ट अभी एडवांस स्टेज पे है इम्प्लीमेंटेशन के और उसका एक पार्ट एक पोर्शन इसी साल के एंड तक चालू हो जाएगा और बैलेंस पोर्शन नेक्स्ट ईयर के मिडिल तक चालू हो जाएगा ये होने के बाद हमारी कैपेसिटी बढ़ेगी इसके साथ साथ हम लोग पॉलीप्रोप्लिन बनाना शुरू करेंगे जो कि एक पेट्रोकेमिकल है और जो डाउनस्ट्रीम इंडस्ट्रीज़ के लिए एक सीड है इस पॉलीप्रोपलिन से आगे डाउनस्ट्रीम इंडस्ट्रीज का बहुत पोटेंशियल है इसके अलावा इस एक्सपेंशन के बाद हम लोग लूब ऑयल बेस्ड ऑफ बना पाएंगे जो आजकल हाई एंड ग्रेड थ्री लूब्स होते हैं उसके लिए एक अलग बेस्ड ऑफ चाहिए होता है जो आज की तारीख में इंडिया में बहुत लिमिटेड मैनुफैक्चरिंग है तो शरीका? इस एक्सपेंशन के बाद वी विल बी इन अ पोजिशन टू पार्शली सैचुरेट द डिमांड एंड डिसकन्टीन्यू द इम्पोर्ट्स लास्टली हमारा ऑक्सो ऑक्सोअल्कोहल प्रोजेक्ट पार्शली चालू हो गया है उसका एक पार्ट चालू हो गया है जिसके तहत हम ऑलरेडी एम बेचना शुरू कर चुके हैं इसका सेकेंड पार्ट जो है अगले तीन चार महीने में चालू हो जाएगा तो तब हम मार्केट में ए और बी ए सेल कर पाएंगे जो आज की तारीख में 100% परसेंट इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन होगा हम जो भी ए बनाएंगे दैट विल रिड्यूस द दरस्पोंडिंग अमाउंट ऑफ इम्पोर्ट दैट वी आर करेंटली डूइंग सर आपने हाइड्रोजन बस चलाने की बात की है उसको उसके बारे में कुछ हम लोग क्या है हाइड्रोजन uh, बस का क्या है वो जब ऑपरेशन uh, में होता है वो धुएं के तौर पर सिर्फ वाटर वेपर छोड़ता है तो उसका पोल्यूशन इज निल तो हमने ऑलरेडी हाइड्रोजन डिस्पेंसिंग स्टेशन सेटअप कर लिया है और हमारी बसें आ गई हैं तो उसमें कुछ स्टैचूटरी क्लियरेंसेज हैं बसों का रन इन पूरा करना है उससे कुछ सेफ्टी सर्टिफिकेट्स हमें लेने हैं अथॉरिटीज से जब वो पूरा हो जाएगा तो हम गुजरात गवर्नमेंट के साथ अंडरस्टैंडिंग के साथ સમાચારોના સતત અપડેટ માટે ટીએનએન ન્યુઝ ને યુટ્યુબ પર સબસ્ક્રાઈબ કરી બેલાઇકોન પ્રેસ કરો અને અમારી સાથે જોડાયેલા રહો ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામ અને ટ્વિટર ઉપર